हटे पीछे थे बबलू भैया ये बड़ा पक्षी है। अरे पता है ये छुटकू है श्याम जी जिसको कहते हैं, ये लूलीबम। लूलीबम के एक बार दिखा लूलीबम। उधर का खा दो ये लूलीबम पे लोला इधर देखो एक बार श्याम जी। ला ला बहुत दिन ना लिख दिखा दी मुड़ा के भर दे